हम इंसान बात करते हैं, लेकिन एंट्स बिना बोलबाला की बात कैसे करती है? जवाब है केमिकल्स। एंट्स कम्युनिकेट करती हैं एक स्पेशल स्मेल से, जिसे फेरोमोन्स कहते हैं। जब एक एंट फूड ढूंढ लेती है, वो ग्राउंड पर एक इनविजिबल स्मेल ट्रेल छोड़ती है और बाकी सब एंट्स उसी ट्रेल को फॉलो करके सीधे फूड तक पहुंच जाती है। ये फेरोमोन ट्रेल जीपीएस की तरह काम करता है। लेफ्ट, राइट, डेंजर या फूड मिल गया, सब बता देता है। और अगर डेंजर हो, जैसे कोई प्रेडेटर, टू एंट्स एक वार्निंग फेरोमोन रिलीज करती है। एंट्स के टच सिग्नल्स भी होते हैं। एंटेना से वो एक दूसरे को टप करके मैसेज सेंड करती है। तो बिना माउथ, बिना वॉइस, एंट्स के पास होता है नेचर का अल्टीमेट कम्युनिकेशन सिस्टम। स्मेल्स प्लस सिग्नल्स, परफेक्ट टीम वर्क।